इसको बाहर निकाल लेते हैं। जैसे ये इसकी सारी केबल है। ये एक मेन केबल है जो अपने मदरबोर्ड में लगती है, जिसकी वजह से अपना मदरबोर्ड चालू होता है। इसको बाहर निकाल लेते हैं। ठीक है, ये अपना SMPS आ गया बाहर। इसके बाद ये अपनी दोनों साटा केबल है, जो एक DVD राइडर में लगती है, एक हार्ड डिस्क में लगती है। ठीक है, ये अपनी रैम है, 2 GB की रैम है ये अपनी। ठीक है, अब ये प्रोसेसर का फ़ैन है अपना, जो इसमें लगा हुआ है ऊपर। ठीक है, इसको भी खोल सकते हो, लॉक के थ्रू खुलता है, लॉक होते हैं इसमें भी। लॉक होते हैं, लॉक से आसानी से निकल जाता है ये अपना फ़ैन। ये अपना नीचे प्रोसेसर है। ठीक है, ये अपनी प्रोसेसर है। इस पर गलती से भी फिंगर नहीं लगानी चाहिए, वरना स्पीड धीमी हो जाएगी अपने, और डिस्प्ले में भी दिक्कत आ सकती है, स्लो चलने लग जाएगा। यानी कंप्यूटर अपना इसको केवल अपने को पेंटिंग ब्रश से साफ़ करना है। इसको मैं वापस लगा देता हूँ। फिंगर बिल्कुल भी नहीं लगानी इसके ऊपर प्रोसेसर पे। इसको बाहर भी निकाल लेता हूँ मदरबोर्ड को। मदरबोर्ड भी बाहर निकलता है अपना। अपना मदरबोर्ड बाहर हो गया। बाकी इसमें केबलें लगी हुई है अपने, आगे USB की लगी हुई है, ये अपने ऑन ऑफ स्विच वगैरह की लगी हुई है। ये अपना पूरा मदरबोर्ड है। ये USB आ गई, ये कीबोर्ड माउस के लिए आ गया, ये अपना प्रिंटर आ गया, हाँ, ये VGA आ गया, ये अपना नेट के लिए आ गया, ये अपने साउंड के आ गए। ठीक है, इसको वापस पैक कर देते और फिर वापस खोल लेना, कोई दिक्कत नहीं।
वापस कर देते हैं इसको। ये अपनी रैम में भी कट का ध्यान रखना लगाते समय, अगर उल्टी लगा दी तो शॉर्ट हो जाएगा मामला, अपने आप लॉक हो जाएगा ये। जैसे अपन रैम को नीचे की तरफ दबाएंगे अपने आप लॉक हो गए लॉक। ठीक है, अब इसको फैन को भी लगा देते अपन। वापस इसमें लॉक को लॉक कर देते हैं। ये लॉक हो गया अपना। SMPS है, ये सबसे मेन केबल है अपनी SMPS की। 12 वोल्ट सप्लाई देने के लिए ये 12 वोल्ट की सप्लाई देगी। ठीक है, और ये मदरबोर्ड को देगी, और ये भी सारे 12 वोल्ट की सप्लाई हार्ड डिस्क को, DVD राइटर को अगर जो लगाते हो उसके लिए। और ये जो ये छोटा सा एक्स्ट्रा बचा हुआ है ना, ये पुराने टाइम पे क्या आता था अपना, क्या आता था पुराने टाइम पे आता था अपना फ्लॉपी ड्राइव। अच्छा, फ्लॉपी ड्राइव। अब नहीं आता उसका काम। नहीं आता। ये वापस लगा। ये दो केबलें और एक्स्ट्रा के लिए दे रखी है, ये दोनों एक हार्ड डिस्क में लगेगी अपनी और एक उसमें DVD राइडर में लगेगी। कोई सी भी लगा दो। हाँ, कोई से भी लगा दो, पर इसमें एक साटा है एक ID वाली है, तो उसके अकॉर्डिंग लगाना पड़ेगा। इसमें ID वाली लगेगी अपनी। अच्छा, ये DVD राइटर में ID आती है। हाँ नहीं, सॉरी, साटा लगेगी। साटा केबल है। इसमें DVD राइडर में ID पतली आती है। पर इसमें अपने दोनों ही साटा वाली दे रखी है, तो इसमें साटा की भी होगी अपनी। साटा की है ना ये, इसमें दोनों साटा लगती है। सॉरी, ये तो SMPS की थी जो इसमें अपने लगेगी। ये तो लगेगी नहीं, ये लग जाएगी एक। दोनों इसमें ID वाली दे रखी है, साटा वाली दे रखी है। अपने पास साटा की एक ही है, तो ये साटा की अपन इसमें लगाएंगे हार्ड डिस्क में। ठीक है, और अपने एक्स्ट्रा में है नहीं। कोई दिक्कत नहीं है, ये नहीं रहेगी। ये भी देखो, और एक्स्ट्रा में दे रखी है अपने, मैं भी सोचूं। ये भी देखो, साटा एक साट, वही एक ID एक साटा, इसमें भी एक ID एक साटा, तो ये वही लग जाएगी अपनी साटा वाली। पर 1 मिनट पहले इसको बाहर निकालना पड़ेगा, जब अपनी DVD राइडर और ये सेट होंगे। पहले तो DVD राइडर बाहर से जाएगा। डिस्क लग जाएगी इधर। अब अपन SMPS लगा सकते हैं।
ये दोनों भी साटा वाली है अपनी, एक जो अपने डीवीडी राइडर में लगेगी और एक हार्ड डिस्क में। एक बार ही लगा देते हैं। ये चल गया। और उसमें वो क्या करना है, आपने जो दिया था यहाँ पे पेच लग जाएंगे। नहीं, जैसे कोई शॉर्ट लग जाता है ना, अगर टाइपिंग करना है तो उसमें टाइम लगेगा। अगर ये गूगल पे मिल गया ना 10% तो उसको फोटो टेक करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। हाँ, तो मैंने बाद में देखा ना उसको करके, मैंने वीडियो कर दिया था आपके बाद में, बड़ा है तो बता दिया था। और दूसरा एक चीज़ और, बैकग्राउंड में एचके की जो डॉट इन लेयर आ जाए पूरी। तो पैक हो गया, पेच कस के फिर वो पैनल लग गया। ठीक है।